आखिर मोर को ही क्यों बनाया गया राष्ट्र पक्षी? शायद ये आपको पता नहीं होगा, तो चलो मैं बताता हूँ। राष्ट्र पक्षी के लिए सारस, हंस, ब्राह्मणी, कई नामों पर भी विचार किया गया था, लेकिन मोर को ही चुना गया। 1960 में नेशनल बर्ड सिलेक्शन के लिए तमिलनाडु राज्य के उदगमंडल में मीटिंग हुई थी। मीटिंग की गाइडलाइन के अनुसार देश के हर हिस्से में पाए जाने वाले सभी पक्षी को नेशनल बर्ड चुना जाता था। इसके अलावा आम आदमी उसे जानता हो और वह भारतीय संस्कृति का हिस्सा हो। इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए मोर को चुना गया और कुछ दिनों के बाद 26 जनवरी 1963 को मोर को राष्ट्रीय पक्षी घोषित कर दिया गया।